नेपाल की भुटेकोशी नदी की भीषण बाढ़ पर सीएम योगी चिंतित। भगवान पशुपतिनाथ से सभी के सकुशल होने की प्रार्थना। सीएम योगी। नेपाल में बाढ़ के प्रभाव से महाराजगंज कुशीनगर में बढ़ सकता है गंडक नारायणी का जलस्तर। बाढ़ की प्रबल संभावना के चलते स्थानीय प्रशासन को पूरी तरह सतर्क रहने के निर्देश। महाराजगंज और कुशीनगर में आवश्यक तैयारियां सुनिश्चित करने के सीएम योगी ने दिए निर्देश।我就知道，